एक इंटरेस्टिंग सा केस 2 दिन पहले आया। 5 साल का बच्चा घर से नानी के घर जाता है, नानी उसको प्यार से मैगी खिलाती है। बच्चा स्कूल जाता है, वॉमिट करता है, बेहोश हो जाता है। बच्चा काफी ड्राउजी, सांस भी ठीक से नहीं ले पाता है। जब हमारी टीम में डॉक्टर तृप्ति देखते हैं और हिस्ट्री पूछते हैं, तो मम्मी ने बोला कि नानी के घर गया था और मैगी खिलाने के बाद ही ये हुआ है। तो डॉक्टर नानी से पूछा तो उन्होंने बोला कि मैगी खिलाई, फिर खांसी की दवाई दी और बच्चे को स्कूल भेजा। तो डॉक्टर ने बोला कि आप वो खांसी की दवाई की फोटो भेजिए, और उसमें डेक्स्ट्रोमेथार्फन कंटेनिंग कफ सिरप था। जो मॉलिक्यूल डेक्स्ट्रोमेथार्फन है, इससे रेस्पिरेटरी डिप्रेशन होता है, एक्सेसिव स्लीपीनेस होती है, और वो बच्चे कई बार अगर रात को दो तो उनको ऑक्सीजन लेवल काफ़ी कम हो जाता है, काफ़ी सीरियस परिस्थिति में आते हैं, हमें वेंटिलेटर तक रखना पड़ता है। पिछले 1 साल में ही ऐसे 5 से 6 बच्चे आए। पॉइंट इज कि आप प्लीज कफ सिरप को, बिकॉज इट इज अवेलेबल ओवर द काउंटर, अब्यूज मिसयूज मत कीजिए। Share this reel to any parents who is obsessively giving cough syrup to their child and risking their life. Thank you so much.